हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका भारत अंबेडकर फेसबुक प्रोफाइल और साथ ही भारत कॉर्बेट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के माध्यम से जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच। दोस्तों, आज के टाइम पर क्या है, एक ज़माना ऐसा था कि जब किसी सेलिब्रिटीज़ या फिर एक्टर एक्ट्रेस के ज़माने में थोड़ा लोग फैंस हुआ करते थे, इस तरह की चीज़ें होती थी। आज के ज़माने में आपके पास टैलेंट होना चाहिए, प्रतिभा होनी चाहिए। आपके हाथ में स्मार्टफोन है, हर व्यक्ति के पास से कुछ ना कुछ भगवान ने टैलेंट दिया है। हो सके टाइम टू टाइम अपने आप को अपग्रेड करते हुए आगे बढ़ें। आज की दुनिया में प्रत्येक व्यक्ति अपने आप में सेलिब्रिटी है। जैसे कहते हैं ना, वीआईपी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन और वीवीआईपी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन, वैसे ही मैं कहना चाहता हूँ ईपीआई, एवरी पर्सन इम्पोर्टेंस। प्रत्येक व्यक्ति अपने आप में महत्वपूर्ण है। तो इसीलिए अपना स्मार्टफोन उठाओ, जो भगवान ने आपको या फिर जो आप में नेचुरली जो बिल्ड है, प्रतिभा है, उसको पहचानिए और आगे बढ़िए। अपने आप में हर व्यक्ति अपने आप में एक हीरो है या हीरोइन है। थैंक यू, यू आर गिव मी लव, रिस्पेक्ट एंड सपोर्ट। This is Bharat Ambedkar BPM. Thank you so much.